मेडिसिन फॉर इन्फेंट्स कोल्ड एंड कफ। बच्चे को अगर छींक आ रहा है तो मेडिसिन होगी आर्सेनिक। सेकंड, छींक प्लस वाटरी डिस्चार्ज प्लस वेदर हॉट एंड कोल्ड, तो उसको मेडिसिन देंगे नेट्रम्योर। थर्ड, ऑल वेदर में इसको स्नीजिंग प्लस कोल्ड होगा तो साबाडीला देंगे। और फोर्थ हो गया रनिंग नोज प्लस थिक डिस्चार्ज, लॉन्ग टाइम तक उसको अगर होगा तो एलिम से परेंगे। फिफ्थ में स्टफ नोज प्लस ब्लॉक प्लस फीड नहीं कर पाते हैं बच्चे तो उनको एमोनियम कार्ब देंगे। अब आते हैं कफ पे। कफ में फर्स्ट है ड्राई कफ प्लस चेस्ट साउंड होगा अगर तो उसको ब्रायोनिया देंगे। सेकंड, वॉमिटिंग प्लस कफ रहेगा तो इपिकेक देंगे। थर्ड, कफ नहीं निकल पाता है तो एंटिमटाट देंगे। सूखी खांसी अगर होगी पेशेंट को किसी को भी तो उसको देंगे ब्रायोनिया और इपिकेक।